नमस्कार दोस्तों, हनीस किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं तुअर के दाने की कचौरी, जो गुजरात में बहुत ही फेमस है और ये विंटर सीजन में ज्यादातर बनती है। ये बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बाजू वाले बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं तुअर के दाने की कचौरी बनाने की रेसिपी। मिक्सी जार के अंदर तुअर के दानों को ले लेंगे और उसे अच्छी तरह से पीस लेंगे। कढ़ाई के अंदर 2 से 3 चम्मच ऑयल ले लेंगे और उसके अंदर हमने जो पिसा हुआ तुअर का दाना है उसे हम डाल देंगे। और इसे अच्छी तरह से सेक लेंगे। अब इसे हम 5 से 10 मिनट के लिए ढककर अच्छी तरह से पकाएंगे। आप देख सकते हो अच्छी तरह से पक चुका है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। इसे अच्छी तरह से थोड़ी देर के लिए हम स्टर करते रहेंगे ताकि ये अच्छे तरह से भुन जाए। अब हम इसे ठंडा होने के लिए एक बाउल में निकाल लेंगे। अब इसके अंदर हम 1 चम्मच ग्रीन चिली पेस्ट, 2 चम्मच चीनी और थोड़ी सी धनिया पत्ते डाल देंगे। उसके अंदर हम 2 चम्मच तिल डाल देंगे। इसके अंदर हमने 1 चम्मच नींबू का रस ले लिया है। अब हम इसके अंदर छिला हुआ कोकोनट डाल देंगे और इन सभी चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसके अंदर किशमिश डाल देंगे। ये टोटली ऑप्शनल है, पर अगर आप इसके अंदर डालोगे तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और हम इन सारी चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हो हमारा स्टफिंग रेडी हो चुका है। हमने गेहूं का आटा लिया है और इसे अच्छी तरह से गूंद लिया है। हमने आटे को रोटी के आटे की तरह सॉफ्ट रखा है। अब हम इसके छोटे छोटे गोले बना लेंगे। सारे गोलों को हम छोटी छोटी पूरियों में बेल लेंगे। अब हमने जो स्टफिंग रेडी किया था उसे हम पूरी के अंदर भर देंगे। अच्छी तरह से स्टफ कर देंगे और सारे किनारों को अच्छी तरह से स्टिक कर लेंगे। और हमने ये सभी कोनों को अच्छी तरह से मोड़ लिया है। अगर ये आपसे ना हो पाए तो आप इसे चम्मच की हेल्प से आप इसे प्रेस कर दीजिए ताकि ये अच्छी तरह से जुड़ जाए। इसी तरह हम सारे पूरियों को स्टफ कर लेंगे। तेल गरम हो जाए तो हम इसके अंदर कचौरियों को डीप फ्राई करेंगे। डीप फ्राई करते समय हम गैस की आंच को मीडियम पे रखेंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे तरह से फ्राई कर लेंगे। अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हो हमारी कचौरियाँ गोल्डन ब्राउन हो चुकी है।
अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हो ये सर्विंग के लिए रेडी हो चुकी है। आप इसे केचप के साथ सर्व कर सकते हो। तो दोस्तों बताइए आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी, कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइए। और आप जाते जाते हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।